मैंने एक भारतीय कंपनी का सोल्डरिंग आयरन लिया है। का ग्रेड नंबर है 6240 SWG80 नेट WV 50 ग्राम का। इसको अनबॉक्स करते हैं, देखते हैं कैसे निकलते हैं। पूरा इसके अंदर से एकदम स्प्रिंग जैसा निकला, एकदम स्प्रिंग, मज़ा आ रहा था इसमें करने में। चलो इसकी टेस्टिंग करते हैं, देखते हैं कैसा होता है। तो एकदम बढ़िया है एकदम। आपको भी अगर लेना है तो आप भारतीय कंपनी का ही लीजिए, सबसे अच्छा क्वालिटी मिलेगा आपको यहाँ इसमें।